could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chest, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna breathe fast asleep when they see me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I want to be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts. Never waste time, you got one shot. You got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. The blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock. Electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half done. You are not as tough as that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. I slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top, think they need replacement? Who's at the top, think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. I slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
enigmatic and charismatic. Gotta live static, gotta get at it. Never pragmatic, cause we live tragic. I can't live average, to be alive's magic. Turn it up in the back cause I'm grabbing everything I want, get in my way and I'm stabbing. I'll be moving crowds till I'm 6 feet napping. They need another fix, hooked on like an addict. I got my eyes on the prize and it's changing lives. I wanna live till I die, make a difference, right? I wanna give those in need a reason to fight. I wanna live every day like it's my last night. I wanna change how we play the game. Rearrange all the pieces till they say my name. Push an agenda against doing what they say. I wanna stand up and start a revolution. I wanna start a revolution. I wanna start a revolution. Hello. Check. Okay, the welcome, bro. Oh my god. Wrong yaar network. Yes, main idhar gaya. Nahi, de raha hai, theek thaak de raha hai. Matlab yahan pe game mein ek baar ho gaya to chalo. Game loop mein thoda net nahi mila tha and plus yahan pe net bhi aa chuka hai and wifi mein sab on ho chuka hai. Are idhar mein ye log aaj 5G plan lagaya. Password change kar diya. Fir hum log ne jaise tese offer password mil gaya. Ye bakwas hai 5G. 5G bakwas hoga? Kya bol raha hai? Yeah, but you know what? ROL squad, ROWL. Call. Yes, bro. कौन सा स्क्वाड है मतलब किसका है बाथरूम में है क्या हां बाथरूम मूत्र कौन आ रहे हो
हम मतलब बोला 40 पेशेंट बिना मतलब कुछ पेशेंट 10:30 पीएम द ओके ब्रदर जन सामा 10:30 पीएम पे आ जाइए आप नहीं आने दूंगा ब्रो रास्ता रोक दूंगा परमिशन चाहिए होगा वही तो न वो माय परमिशन का दे जाना नसी दिन है पापा की परमिशन जाओ पे नसी आई बोला मतलब मोय पापा की परमिशन जाओ दिया दे हम लोग खेल में बिजी थे स्क्वाड लग रहा है मेरे को जनो भाई तुम्हारा स्क्वाड है ना चक सारी पुनमक बोल रहे 10:30 पीएम द मम्मा चलाने है बने मेरा स्क्वाड लाऊं तो चलो एक फ्रेंडली स्टार्ट करते हैं नहीं 10:30 में लोग आएगा क्या हम लोग मेरा स्क्वाड बुलाऊं बुला ले बुला ले बुला ले आजा 10:30 में लोग आएगा बोला चलो डामे के साथ लोग खेलना चाहते हैं डामे से खेलना चाहते हैं मतलब लोग का मैच है दामे और ये जनरल सामान का आर ओ डब्ल्यू एल तो चलो एक वो करते हैं हम भी फिलहाल फ्रेंडली स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे लियो टोनी भी आ चुके हैं वर्ल्ड हो हमारे फिलहाल अपडेट 15 को किसको लाइक बर्थडे था बोला मोसाट का मोसाट भैया का बर्थडे का कुछ मतलब क्या भी नहीं वाल्डो कमेंट्री के लिए आएगा क्या फिलहाल ऊपर में बैठा हुआ है हेलो यस ब्रदर 10:30 ला क्या कोई पाव खाओ ना रे अब ओके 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 ला लो ना अब 10:30 दादा पूरा थीबों हमारी परमिशन लागी को पाबूंगी पाबूंगी याद याद वो तो ले लेता बट फिलहाल है नहीं वो यहाँ पे मतलब इस दुनिया पे नहीं यहाँ पे चलो अभी फिलहाल फ्रेंडली शुरू करते हैं जब तक आर ओ डब्ल्यू एल का स्क्वाड जो है अपना थीबोंग साबा नहीं कर लेते हैं तब तक ओए मनी मनी तो कास्टर हमारे ऋषिता जो है ये भी आएंगे थोड़ी ही देर में इनका स्क्वाड लेके आएंगे आज असीना लास्ट निको अते कनाम की केनो एक्सेप्ट तो रहे कस्टम तब तब गनी वन वन बी वन नतर अगर अतो पस कोर्ट का फाइव मेन तो रहे आई की स्कोर की मीजिंग जानो बतम मी बन नतन नहीं मन नवा नवा सिंह कौ देना नहीं स्क्वाड हम वो दे दिया दे नहीं तो नहीं नवा नवा सिंह कौ ले देना जो अच्छा कर देगा ना हाय फ्रेंड मैं हम सिंह मोय हाय दी हाय बुढ़िया हाय ने मोय मोय होय हाय बन तो रजा मन जो भी इनवाइट करो अच्छा अच्छा आई छू चक चाथो मारी सरक सिका जांग सतो रो ए लाके पप्पू पप्पू कौन यस ब्रदर जल जांग ना लाओ आईडी आई बनी जादू गमला बनी जादू तो गंदे काय दे गमला तो आ गया को मत करता हो गया गेम लूप में थोड़ा नेट का इशू आ रहा है क्या नाम तो पुक करना बचा है ओए नहीं ओए नहीं अरे नेक्स्ट टाइम दे ए ए बी के टाइम 1 मिनट बाय बाय कंटिन्यू तो रही लाके कौन है
दा तो नहीं के दौड़े माँ मतलब क्या हो गया हेलो दानो यस ब्रदर दा तो नहीं क्या हो गया क्या हो गया निकल गया क्या ऊपर में है मतलब डिस्कॉर्ड पता नहीं अब तक आया नहीं है फिलहाल यहाँ पे काई जो भी आ चुके हैं एंड फ्रेंडली स्टार्ट करते हैं गाइस जो भी जल्दी जल्दी आता है शुरू करते हैं जल्दी से पप्पू पप्पू कौन पप्पू कौन ए आ गया हमारे ऐश कहाँ से ये दा पप्पू क्या बोलते थोई लोग का सबसे बड़ा भैया गेमर ये भी है पबजी में भी इतना पैसा उड़ाया गन वन खरीदने में उसके बाद पबजी छोड़ दिया रियल लाइफ में पबजी कर रहा है ये कौन है ऊपर में कौन है रेडी करो हमारे काइल टीजी वाई चलो काइल टीजी वाई चले गए ऊपर वाले जो एक है जो कौन है ये व्हाइट कलर का ये एनीमे का कैरेक्टर पहना हुआ कैरेक्टर लगाया हुआ है फिलहाल नीचे आ जाइए एनी के साथ काई जो हमारे रेडी करो स्टार्ट करते हैं लेट्स गो आज का पहला मैच आज का पहला फ्रेंडली मैच Your team is banning. This is in despair. This is in mood. This is in despair. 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 यहाँ पे बैन की बात करें तो इधर में नातान और जूलियन को फिलहाल बैन कर दिया गया है नातान एंड जूलियन की आजकल थोड़ा वो चल रहा है क्या नातान फिर से मेटा में आ गया क्या तो हमारे ड्रेकोस इधर पे आ चुके हैं ये कार्यक्रम शुरू करो बोल रहे हैं चलो कार्यक्रम अभी शुरू हो चुके हैं यहाँ पे फिलहाल ब्रॉडी पिक देखने को मिल रहा है लेकिन ब्रॉडी नहीं इधर में ईव को उन्होंने क्या एक्सचेंज किया शायद वो हमारे विक लालटेन बोले तो ग्रीन लालटेन फिलहाल यहाँ पे देने को मिल रहे हैं हमारे फ्रांको के साथ फ्रांको के इधर में जो बॉक्स के ऊपर में उन्होंने पाँव रखा हुआ है ना ये जलता है ठीक है इसलिए इनका नाम लालटेन है फिलहाल You shall bathe in their blood. Your team is picking the righteous. Jason, did you see Aaron? ये और ओपोनेंट में खेलते खेलते ये लोग फ्रेंड हो गया मतलब कल से देख रहा हूँ एक साथ खेल रहा है ये दोनों का दोनों स्क्वाड जो है मर्ज कर लेगा कुछ दिनों बाद लापू का स्किन एकदम बढ़िया लग रहा है ये वाला में लेकिन यार चेंज करते हैं यहाँ पे गुशन पे जाने चाहते हैं हमारे सिलेनर अगर वही बात करें रेड टीम का तो फिलहाल उन्होंने वेलेंटिना को इधर में पिक किया हुआ है एंड देखते हैं काइटो की तरफ से क्या बैन देखने को मिलता है फिलहाल काइटो हमारे सोच रहा है कि क्या बैन करें यहाँ पे एटलास को उन्होंने बैन कर दिया यार एटलास जो है हमेशा बैन देने को मिलता है और काइटो ने इधर में एटलास बैन किया एंड देखते हैं काइजो क्या बैन करते हैं फिलहाल यहाँ पे देखा जाए तो काइटो काइजो चल रहा है यहाँ पे ग्लू को बैन कर दिया
यहाँ पे कुछ हुआ हुआ देखने को मिल रहा है फिलहाल। यहाँ पे काइजो ने इधर में चौ पकड़े हुए हैं एंड हमारे जो राज कंतोजम है फिलहाल नया प्लेयर हमारे इस फ्रेंडली कसम के यहाँ पे यूजोंग पकड़ने को यूजोंग देखने को मिल रहा है हमारे राज कंतोजम की तरफ से एंड वही चले तो यहाँ पे देखा जाए तो बोल लाइफ या जो भी हो मतलब आदमी लोग जितना देखता है ना उतना उसको काउंट करता है। जैसा कि सोच ले मैंने अभी देखा 30 मिनट देखा और तूने 30 मिनट देखा तो दोनों मिला के मेरे को 1 आवर हो गया तो वैसे मेरे को 4000 आवर चाहिए 1000 मतलब कि 1 ईयर के अंदर में होना चाहिए 1 ईयर के ऊपर वाला काउंट नहीं करेगा। तो मतलब मैं अगर बार-बार देखने क्या तेरी तरफ से मेरे को मिल गया मतलब अकाउंट मैटर नहीं करता मैं कितना देर तक देखता वो मैटर Yes. Welcome to Mobile Legends. तो टोटल मिला के 4000 वाच आवर 4000 मिनट्स नहीं आवर चाहिए। YouTube ऐसे ही फालतू में थे ना मोनेटाइज करेगा। यहाँ पे अगर देखा जाए तो मैच फिलहाल शुरू हो चुके हैं एंड गाना का म्यूजिक वॉल्यूम जो है ये मुझे ज़्यादा सुनाई देने को मिल रहा है इसको थोड़ा सा कम करते हैं फिलहाल 4 पे रखते हैं। यहाँ पे फ्रांको ने खींच लिया हमारे काइजो को खींचा थोड़ा जल्दी खींचा शायद यूजों को क्या हो गया बेचारे खड़े थे चाउ इधर मतलब बदाम इधर में घुस के वो कर दिया लाल। अच्छा वो टाइप कर रहे थे इसने लिखा 200 पिंग आ रहा है एंड प्लस यहाँ पे यूजोंग ने 900 पिंग बोला एंड यहाँ पे देखा जाए तो फास्ट ब्लड भी हो चुके हैं तो मैं गुशन को फिलहाल डाउन किया। फॉक नेट बोल रहा है हमारे स्टाइल लेनर यहाँ पे जाए तो देखो फिलहाल बॉट लेन में तो क्या गाना चला रहा है उसको थोड़ा बंद कर दे ना चलिए ऐसे मैच की ओर बढ़ते हैं। अगर यहाँ पे देखा जाए तो फिलहाल टर्टल लेन में यहाँ पे फाइट देने को मिल सकता है क्योंकि यहाँ पे रेड टीम जो है टर्टल ले रहा है ब्लू टीम भी उधर में आ चुकी है टर्टल को लेने के लिए चोरी करने के लिए। यहाँ पे देखा जाए तो कौन क्या होता है पता नहीं फिलहाल एच भी बहुत कम है आलू काटने इधर में टर्टल निकाला यहाँ से जेसन पी जीसो की तरफ से आलू काट देने को मिल रहा है उधर में इधर ने टर्टल ले लिया फिलहाल। जिसो हमारे बन के आए थे ड्रैगन हेलो सर हेलो जोम कोको ब्रो मैच तो अभी बस शुरू हुआ है 2 मिनट वहाँ पे फ्रांको को देखो फ्रांको घुसे थे इधर में अपना अल्टी मारने कुछ हुक करने का ट्राई करेंगे शायद इन्होंने किया हुक पर ये क्या कोई भी नहीं था उधर पे यार बंदे लोग बहुत दूर दूर थे यार फ्रांको कहाँ पे हुक कर रहे हो तुम। फिलहाल यहाँ पे देखा जाए तो ब्रोडी के पास इधर में हमारे वैलेंटिना एंड
हमारे विवेक लालटेन जो है फिलहाल आ चुके हैं यहाँ पे ग्रीन लालटेन बनने की कोशिश किया जा रहा है हमारे फ्रांको की तरफ से, क्योंकि घास छूट के एकदम रेडी है। यहाँ पे गुशन आ चुके हैं, गुशन के इधर में अल्टी दिया, वैलेंटीना उधर में जाएंगे मारने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पे चाऊ भी आ चुके हैं, अल्टी मारेंगे चाऊ। यहाँ पे ईव बन चुके हैं हमारे, वैलेंटीना अल्टी दे रहे हैं फिलहाल। यहाँ पे देखा जाए तो चाऊ ने इधर में घुसा एंड यहाँ पे डाउन करेंगे काइटो को, लग तो ऐसा रहा था लेकिन फ्रांको ने इधर में बहुत ही बढ़िया बैकअप दिया एंड डाउन किया गया हमारे चाऊ को, काइजो को। एंड वहीं पे मतलब बोला जाए तो हमारे ब्रोडी जो भैया जो है फिलहाल, ब्रोडी ने इतना कुछ नहीं किया, मतलब कि हमारे ईफ ने उधर में ढला डाउन किया दोनों को, मतलब कि हमारे चो को भी डाउन किया एंड प्लस फ्रांको भी उधर में गिरा दिया गया। आलू कार्ड इधर में घुसे थे, देखो आलू कार्ड धीरे धीरे फॉर्म कर रहा है एंड वहाँ पे ऊपर की ओर चले तो यहाँ पे हमारे रतन सिंह एस बादंग पकड़ के इधर में यूजोंग के पास आ रहे हैं फिलहाल। यहाँ पे मिनियंस को पहले क्लियर करेंगे। अगर वहीं पे मिड लेन की तरफ बात करते इधर में चाऊ हमारे BGMI द 8th फ्रेंड रिक्वेस्ट था बनी, ओके ब्रदर श्योर ब्रदर 8th ने तो BGMI देखो जितना गिरंग हरे नुकदांग और फेंगा कांधा चंगा कांधा जैसा जैसा मतलब मैं जब भी घुसेगा ना तब ऐड कर लेगा भाई। यहाँ पे देखा जाए तो इधर में हमारे चाऊ जो है मतलब कि गुशन जो थोड़ा सा डेंजर में, क्योंकि यहाँ पे आलू काट आ चुके हैं, आलू काटने काट दिया गुशन का आलू को एंड प्लस यहाँ पे जाए हमारे रतन सिंह के पास इधर में कायजो और वो चल रहे यूजोंग भी इधर में आ चुके हैं। बादांग ने इधर में वॉल खड़ा किया, अल्टी मारा गया लेकिन इतना डैमेज नहीं देने वाले, इधर में किक दिया गया हमारे मतलब कि चाऊ की तरफ से एंड यहाँ पे देखा जाए तो हमारे ड्रैगन जो है वो मर जाएंगे फिलहाल। आलू काटने उनका भी काट दिया एंड हमारे चाऊ को भी इधर में फिलहाल डाउन किया गया बादांग की तरफ से एंड हमारे जो वैलेंटीना है वो थोड़ा सा ड्रैगन बन के घूम रहे हैं। यार अच्छा धारी नागी नहीं है, किसी का भी रूप धारण कर सकता है फिलहाल। यहाँ पे बॉट लाइन की तरफ जाए तो लेन जो है वो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं यार, लेकिन ब्रोडी हमारे वो भी कहाँ पीछे हटने वाले वो भी क्लियर कर रहे हैं। यहाँ पे जूता ले लिया गया है हमारी ब्लू टीम की तरफ से, दो दो जूता लिया फिलहाल, एडिडास एंड नाइकी का जूता लिया है। यहाँ पे देखा जाए तो गुशन जो है वो भी जा रहे हैं धीरे धीरे, मिनियंस क्लियर कर रहे हैं, क्या वो जाएंगे बादांग को अटैक करेंगे, पर बादांग उधर में वेट कर रहे कब तुम आओगे। लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो फ्रांको इधर में छुपे हुए थे, उन्होंने अल्टी मारा, बादांग आया पीछे से एंड वॉल खड़ा किया एंड धो डाला हमारे गुशन को। वैसे ही अगर बात करें चौक के, चौक फिलहाल इधर घास में छुपे हुए हैं अभी। आलू कार्ड इधर में ईव के ऊपर जम तो किया था लेकिन ईव उधर में फ्लिकर यूज करके अपने आप को बचाते हुए फिलहाल रिकॉल करके जाने की कोशिश एंड चले गए वो फिलहाल। यहाँ पे देखा जाए तो चाऊ इधर में आए थे, फ्रांको उधर में थे, उन्होंने दिया थोड़ा सा डैमेज दिया, चाऊ को खींचा गया, अल्टी मारा जाएगा कि ऐसा लग तो रहा है, पर अल्टी उन्होंने यूज नहीं किया क्योंकि उनके पास नहीं थे, अगर होते तो जरूर मारते। प्लस की उधर में वैलेंटीना भी थे सामने बैकअप देने को। इधर में देखा जाए तो हमारे ब्रोडी जो है फिलहाल मिनियन क्लियर कर रहे हैं। ओ ट्राई किया था हमारे फ्रांको ने हुक करने को इधर में गुशन का, बट नहीं हुआ कि गुशन वहां से बस 2 इंच के दूरी पे। ईफ इधर में अपना अल्टी मार के बसने की कोशिश किया था लेकिन हमारे आलू कार्ड जो है वो अंदर घुस घुस के काट रहे हैं सबको। उन्हें इधर में फिलहाल फ्रांको को लात तो मारा था लेकिन फ्रांको का उधर में चर्बी ज्यादा है, शायद इसी वजह से कुछ हुआ नहीं फ्रांको को, थोड़ा सा भी डैमेज देने को नहीं मिला। फ्रांको उधर में ट्राई किया था हुक करने को लेकिन यहाँ पे बादांग की तरफ से किलिंग स्प्री देखने को मिल रहा है एंड बफ इधर में ले लिया जाएगा। ट्राई किया था आलू कार्ड ने बफ चोरी करने को लेकिन वहाँ पे हमारे जो गुशन भाई है फिलहाल उन्होंने अपना रेट्रो गिरा के बफ को वहाँ पे अपने अकाउंट पे ले लिए एंड फ्रांको दोबारा से हुक करने की कोशिश, चाहो उधर में हुक हो जाता बस थोड़ा सा बच गया, नहीं तो अगर हो जाता तो ये क्या इको देने को, इको साउंड क्यों, मतलब कि दो दो टावर एक साथ गिरा तो इको थोड़ा सा आया। अगर वहीं बात करें टर्टल लैंड में तो टर्टल के लिए इधर में जाएंगे जरूर लेकिन चौक इधर में चौक का विजन दे दिया गया है फिलहाल फ्रांको की तरफ से लेकिन उनको पता नहीं सामने गुशन भी है। गुशन इधर में निकले थे, आलू काट को उन्होंने टारगेट किया लेकिन ये क्या कुछ ज़्यादा ही जल्दी हो गया था शायद गुशन की तरफ से। वहीं पर बादांग एंड आलू काट मिल के गुशन को डाउन किया जा रहा है। काइजो हमारे घास पे छुपे हुए हैं फिलहाल अभी भी, यहाँ पे देखो उन्होंने मतलब कि फ्रांको के पास गए थे एंड फ्रांको ने इधर में अल्टी देके स्टन किया, वही मौका उठाया हमारे क्लीन ने एंड क्लीन एंड क्लीन ने किल निकाला हमारे चौक के। गाइस यार जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर देना एंड प्लस अगर स्ट्रीम मजा आ रहा है तो यार शेयर कर दो, अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो गाइस। बोला जा रहा है सुनने में ऐसा मिला है कि हमारे जो ओवी है मेरा पार्टनर फिलहाल बैठे हुए हैं कास्टिंग करने के लिए, अगर 1000 सब्सक्राइबर पे ये आईफोन गिव अवे कर रहा है शायद।
फिलहाल के लिए तो अभी जो है फिलहाल म्यूट है, अपने आपको म्यूट करके रखा हुआ है, पता नहीं क्या कर रहे हैं। यहाँ पे आलू कार्ड जो है छुपे हुए थे, इधर में फ्रांको के ने फिर से हुक करने की कोशिश की हमारे काइजो के ऊपर, उधर में हुक हुआ नहीं। काइजो हमारे जो इधर उछल कूद करने में नंबर वन है हमारे ब्रूस ली, वैसे ही बात करें टॉप लेन में तो इधर में बदांग एंड हमारे ड्रैगन जो है फिलहाल यहाँ फाइटने को मिल रहा है। इसके साथ बदांग मेरे को लगता है कि डाउन करेगा हमारे राज को, लेकिन चौ उधर में आ चुके हैं बैकअप देने के लिए। यस, यही वेट कर रहा था। यहाँ पे चौ को अल्टी दिया, मतलब कि बदांग को अल्टी दिया, पर बदांग अपना अल्टी के साथ यहाँ पे देखा जाए तो हमारे ईव मतलब कि वैलेंटीना है, वो भी ड्रैगन बन के आते हुए यहाँ पे डाउन किया रियल ड्रैगन को, हमारे फेक ड्रैगन है। टूर्नामेंट क्या ब्रो, टूर्नामेंट नहीं है ये, बस फ्रेंडली मैचेस है। ये होगा बस बेस्ट ऑफ वन एंड नेक्स्ट होगा फिर बेस्ट ऑफ थ्री का, जो हमारे टीम जेनोसामा यानी कि ROWL एंड वर्सेस टीम दामे होने वाला है। वैसे ही अगर बात करें तो यहाँ पे देखा जाता है कि हिल्स टावर के ऊपर में रेड टीम जो है बहुत डोमिनेट कर रहे हैं ब्लू टीम को। यहाँ पे उनका तीन टावर को तोड़ा गया ब्लू टीम का, एंड बोले तो किल्स के नाम पे बोले तो 10 किल से लीड कर रहे हैं फिलहाल रेड टीम। मुझे भी सांस मिलेगा क्या ब्रदर? यस ब्रदर मिलेगा, लेकिन इसके बाद वो होगा बेसल थ्री होगा, उसके बाद फिर से ओपन होगा, तो उसमें आप आ जाइएगा जरूर। यहाँ पे देखा जाए तो हमारे डाउन की क्या जाएगा गुशन की तरफ से वैलेंटीना को इधर में, लेकिन यहाँ पे आलू काट घुस चुके हैं, डाउन करेगा हमारे रियल ड्रैगन को। या ड्रैगन इधर नहीं बच पा रहे हमारे आलू काट जो है फिलहाल डीमन स्लेयर वाला स्किन है शायद इनका। ये क्या सुनने को मिल रहा है? यहाँ पे टैलेंट भी डाउन हो रहा है ब्लू टीम का, और किल्स हीरोज भी मर रहे हैं फिलहाल। यहाँ पे मिनियंस ने भी डाउन मतलब कि मिनियंस ने भी ऊपर वाले टैलेंट को तोड़ दिया गया था। वैसे अगर बात करें तो हमारे बदांग जो है छुपे हुए हैं, मतलब बदांग आ रहे हैं धीरे धीरे, एंड यहाँ पे चौक छुपे हुआ था, अल्टी मारा गया, क्या अल्टी से मारेंगे मरेंगे, लेकिन नहीं वहाँ पे फ्रांको था तो इसलिए चौक जो है वो नहीं जाएंगे फिलहाल। धीरे धीरे वापस आ रहे हैं हमारे चौक। वैसे ही बात करें रेड टीम के तो फिलहाल वो जा चुके हैं लॉट लेने के लिए इधर। वो भी कहाँ हो तुम, तेरा माइक म्यूट है। यहाँ पे आलू कार्ड और क्लीन लॉट ले रहे हैं, वहाँ पे देखा जाए तो हमारे यार रतन सिंघा ने रतन सिंघा को मारने का ट्राई किया था हमारे गुशन ने, पर नहीं मार पाया इसके साथ यहाँ पे, लेकिन डाउन किया गया चौ की तरफ से, एंड डाउन करेंगे फ्रांको को भी लग तो रहा है। लालटेन हमारे बुझ जाएंगे फिलहाल। यस, लालटेन को उधर में चौ ने बुझा दिया गया। वैलेंटीना इधर पे आते हुए थूक रहा था फिलहाल, ड्रैगन का रूप लिया उन्होंने, क्या वो अपने रूप बदलेंगे फिलहाल? यस, उधर में रूप बदल चुके हैं। जब आलू कार्ड आया बैकअप के लिए, क्लीन आया बैकअप के लिए, तो उन्होंने ड्रैगन का रूप लिया। इधर में दो प्लेयर को डाउन किया जा रहा है हमारी रेड टीम की तरफ से, एंड प्लस यहाँ पे क्लीन देखो धीरे धीरे जा रहे हैं, ब्रोडी है हमारे भाग रहे हैं, डैमेज देखो एक बार क्लीन का। ऐसा बोला जाता है कि हमारे ब्रोडी का डैमेज बहुत खतरनाक है, लेकिन यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है क्लीन उनको आसानी से डोमिनेट कर रहे फिलहाल। पर बिल्स की बात करें तो आप देख सकते हो कि कौन सा प्लेयर ने क्या बिल लिया एंड गोल्स कितना है उनके पास। बात करें क्लीन का तो फिलहाल 9248 गोल है, एंड वैसे ही ब्रोडी का बात करें तो फिलहाल 7231 का गोल उनके पास देखने को मिल रहा है। वैसे ही बात करें तो लॉर्ड इधर पे आ चुका है टॉप लेन से, लॉर्ड को डाउन किया जाएगा गुशन एंड वाई भी मिल के, लेकिन लॉर्ड को डाउन करने से कुछ नहीं होगा क्योंकि मिनियंस से उधर पे मिनियंस है टावर पे अटैक कर रहे हैं धीरे धीरे करके टावर को वो करें, लेकिन ब्लू टीम का मिनियंस भी है जो रेड टीम का मिनियंस का ऊपर मतलब लाइक दूर फेंक दिया टावर से बाहर निकाल दिया। वैसे ही अगर एक नज़र गेम में गेम की तरफ मतलब कि टावर्स की तरफ देखे तो फिलहाल रेड टीम का एक भी टावर नहीं टूटा हुआ है, एंड ब्लू टीम का बस अंदर का तीन टैलेंट ही बाकी है फिलहाल। कौन जीत रहा है? रेड टीम जीत रहा है फिलहाल, क्या देख नहीं रहा है क्या तू? यहाँ पे बादांग का बहुत ही बेहतरीन अल्टी प्लस वॉल के साथ यहाँ पे टावर भी तोड़ा गया। मिनियंस जो है फिलहाल अंदर आ चुके हैं बेस की तरफ, और वहीं बात करें तो ब्लू टीम बचाने की कोशिश कर रहे हैं, पर मुझे नहीं लगता कि बचा पाएंगे ज़्यादा देर तक।
अबे खींचा गया चाऊ को इसी के साथ अल्टी दिया गया हमारे फ्रांको ने, लेकिन चाऊ जो है बच के निकल गया इधर में, क्या वो अंदर घुसे थे लात मारा था उन्होंने पर हुआ नहीं। ईव का अल्टी थोड़ा सा हुए साथे हुए फिलहाल यहाँ पर। तो यहाँ पे 10:30 हो चुके हैं फिलहाल, टीम दामे एंड टीम ROWL रेडी रहिएगा नेक्स्ट बेस्ट ऑफ थ्री मैच खेलने के लिए। अगर आप लोग भी ऐसे ही बेस्ट ऑफ थ्री मैच खेलना चाहते हो तो फिलहाल हमारे ग्रुप में ज्वाइन करना एंड बोलना कि आप लोग खेलना चाहते हो तो हम मैच फिक्स कर देंगे। नेक्स्ट मैच मिलेगा क्या ब्रदर? नेक्स्ट मैच में तो बेस्ट ऑफ थ्री होने वाला है टीम ROWL वर्सेस टीम दामे का, तो उनके बाद मिलेगा आप लोगों को। विक लालटेन हमारे इस पर फिलहाल धोया जाएगा, कौन धो रहा है पता नहीं, लेकिन बादांग ने उधर में बहुत ही बढ़िया अपना स्किल्स दिखाते हुए वॉल खड़ा किया, धो डाला हमारे यहाँ पे, डबल किल निकाला, इसके साथ ट्रिपल किल के लिए जाएंगे जरूर लग तो रहा था, लेकिन यहाँ पे गुशेन हमारे वो डाउन करेंगे बादांग को, ट्रिपल किल नहीं लेने देंगे। इसके साथ ईफ ने इधर में अल्टी बहुत ही बढ़िया टाइमिंग पे अल्टी लगाया, गुशेन भी उधर में थोड़ा सा फ्रीज हो गया था, उसे यूज़ किया गया था, अगर क्लीन वहाँ पे नहीं होते तो शायद गुशेन बच जाते। यहाँ पे कमेंट्स भी आ रहे आलू एक्सपायर हो रहे। सी इज 10 तक का बाजी, अच्छा ये टीम डामे और टीम ROWL फिलहाल 10 रुपए का बाजी लगा रहे हैं लोग एक दूसरे पे। आलू का डिजाइन फिलहाल बोल रहे हैं 999G यानी कि 999 ग्राम, फिलहाल एक और ग्राम डाल लेते तो यहाँ पे एक किलो हो जाता आलू का। हाँ बोल, 5G होते हैं ना उधर में, मतलब लाइक क्या बोलेगा, कनेक्शन ज़्यादा होगा ना, मतलब ज़्यादा लोग कनेक्ट कर रहा होगा फिलहाल, इसी वजह से वो होगा। भाई कैसा है तू, काफ़ी सही कमेंट्री भाई, थैंक यू भाई। दीपायन भाई कैसे हो यार, ये स्कूल लाइफ के बाद आप लोग गायब हो गए यार। भाई दबे कैसे हो, क्या हाल है आजकल, कहाँ पे रहते हो? अपना शिवाशीष भी कहाँ है, अपना मोटा मोटू पतलू लंबू का जड़ी यार। यहाँ पे देखो हमारे फ्रांक को ट्राई कर रहे थे हुक करने को यहाँ पे चाऊ को, लेकिन उधर में हुक नहीं हुआ। चाऊ जो है हमारे उछल कूद करने में नंबर वन है, तो उनको इतना आसान नहीं है मतलब कि फ्रांक को हुक करने को, फ्रांक को मतलब कि द्वारा हुक हो जाने को। एंड प्लस यहाँ पे देखा जाए तो फिलहाल रेड टीम जो है वो आ रहे हैं दूसरा लॉट लेके। और ये लॉर्ड जो है फिलहाल पहुंच चुके हैं इधर पे, यहाँ पे लॉर्ड को अगर आगे से देखा जाए तो इधर दो पाँव में आ रहे हैं, लेकिन अगर साइड से देखा जाए तो उनके चार पाँव में फिलहाल। यहाँ पे खींचा गया फ्रांको की तरफ से, लेकिन उन्होंने हीरोज को नहीं खींचा है बल्कि मिनियंस को खींच लिया, और इसी के साथ मुझे नहीं लगता कि ये वाला वेव जो है लॉर्ड का फिलहाल डिफेंड कर पाएगा ब्लू टीम, लेकिन यहाँ पे लॉर्ड को डाउन किया, मिनियंस नहीं थे उधर पे, और ये लोग डिफेंड कर भी लेगा इधर। इन लोगों ने क्या गलती की, मतलब मिनियन एक ही टाइम में मतलब क्लियर करना चाहिए ताकि सभी लेन का एक साथ आए, ताकि अगर एक कोई उधर जा रहा है तो उधर ट्रोल दें या इधर ट्रोल दें, तो वो एक सकता है मोस्ट ऑफ द टाइम। खत्म हो गया, मतलब नहीं हुआ, होने वाला है, बस थोड़ा सा ही बाकी है। हमारे जो टीम फिलहाल जो रेड टीम है वो डोमिनेट कर रहे हैं ब्लू टीम को। अब तुम लाइफ में अगर देख रहे हो तो दिख जाएगा। यहाँ पे देखा जाए तो हमारे ड्रैगन जो है फिलहाल राज, हमारे राज भाई ये फिलहाल अपना मिनियंस क्लियर करने में बिजी है फिलहाल। वहीं पे अगर बात करें हमारे बादांग एंड क्लीन और फ्रांको की, तो वो एकदम घास से छुपा हुआ है, वेट कर रहे हैं कब एक हीरो इधर पे आएगा। इधर में ब्रोडी अपना रिवील कर रहे थे, खींचने वाला था फ्रांको, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा लेट हो गया फ्रांको, और इसी के साथ रिवील हो चुके हैं टॉप लाइन का बुसेस। और अब की बार फ्रांको लोग छुपने से भी कोई फायदा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी पता चल चुका है हमारे ब्लू टीम को कि तुम लोग उधर पे छुपे हो, हम नहीं आएंगे उधर पे, यही बोल रहा है फिलहाल ब्लू टीम। यहाँ पे देखा जाए तो गुशन उड़ के आए थे मिनियंस के ऊपर,
फ्रांको उधर में हुक करने जा रहे थे, लेकिन उन्होंने मिलियंस को ही हुक किया। चाओ इधर में लात मारेंगे फ्रांको को, लेकिन फ्रांको का चर्बी इतना ज़्यादा है कि उनको कुछ हो भी नहीं रहा है फिलहाल। यहाँ पे देखा जाए तो ज़्यादा चर्बी होने से भी अगर पाँचों मिलकर धोएंगे तो जाएंगे जरूर यहाँ पे। लेकिन बादांग का बहुत ही बढ़िया स्किल, उन्होंने वॉल खड़ा किया, अल्टी मारा, लेकिन यहाँ पे यार ब्लू टीम का इमोटिलिटी इमोटल की वजह से इनको बचा लिया गया। फिलहाल यहाँ पे देखा जाए तो हमारे ब्रोडी ट्राई कर रहे हैं क्लिन को मारने के लिए, लेकिन क्लिन जो है उनका डैमेज देखो, ब्रोडी भी अपना पिछवाड़ा उठा के भाग रहे हैं फिलहाल। ओह चर्बी यस ब्रदर, यहाँ पे देखा जाए तो फिलहाल क्लिन को डाउन किया जाएगा चौ की तरफ से। बहुत ही बढ़िया मूव दिखाया था चौ ने, पहले उनका इमोर्टिलिटी तोड़ा अल्टी मार के, एंड उसी के साथ यहाँ पे डाउन किया जा रहा है। लेकिन मिनियंस जो है वो फिलहाल घुस चुके हैं टॉप लेन से, लेकिन ब्लू टीम लोग मेरे को लग रहा है कि ये लोग लौट के लिए जाने का चाहते थे। और यहाँ पे ड्रैगन हमारे वैलेंटिना जो है फिलहाल इच्छाधारी नागिन, यहाँ पे उन्होंने ड्रैगन का रूप धारण किया था, लेकिन वहाँ पे डाउन किया जाएगा। लग तो रहा है इमोर्टिलिटी तोड़ा गया वैलेंटिना का भी, पर बच के निकलेंगे जरूर। यहाँ पे बादांग अपने अल्टी के साथ आए थे, लेकिन वहाँ पे हमारे चौ जो है उसको भाई ब्रूसली, हमारे ब्रूसली चिचा काका, हमारे काका ब्रूसली इधर में दिया, उन्होंने भी डाउन किया गया हमारे किसको, आलू काट को डाउन किया। फिलहाल डैमेज तो दिया था ब्रूसली ने। अगर बात करें मैच का तो शुरुआत में हमारे रेड टीम जो थे एकदम से लाइक ब्लू टीम को एकदम पछाड़ रहा था, लेकिन अगर यहाँ पे अगर बात करें तो ब्लू टीम जो है फिलहाल रेड टीम को ऐसा सिचुएशन में डाल दिया कि ब्लू टीम अभी जीत सकते हैं। लेकिन वहीं बात करें टावर्स की तो एक बार देख लो, टावर्स जब सब तोड़ चुका है और रेड टीम का बस ऊपर का लेन का बाकी है, ऊपर का लेन का कोई वो नहीं है, एक लेन टूट जाए काफ़ी है। यहाँ पे देखा जाए तो ब्रोडी घुस रहे हैं टावर के अंदर, मिनियंस इधर में अच्छा हीरोज़ को इग्नोर करते हुए, एंड यहाँ पे ब्लू टीम की तरफ से बहुत ही बढ़िया एपिक कमबैक निकाला उन्होंने सीधा, हीरोज़ किल्स के ऊपर नहीं गए एंड बेस में सीधा गए एंड फोर डाले बेस को एंड जीत गए वो लोग। थोड़ा सा चॉकलेट मिला हमारे राजकंदोजम को, यानी कि हमारे ड्रैगन भाई को थोड़ा सा चॉकलेट मिला, कोई बात नहीं, अच्छा खेला उन्होंने भी। यस ब्रदर खत्म हो चुके हैं एंड फिलहाल आ जाइए आप लोग का मैच शुरू करते हैं अभी। खत्म हो गया था ना? थोड़ा सा नेट का इश्यूज आ रहा है सर, तो मैं अपना फोन से होस्ट करता हूँ। हाँ करके देखो, लो आ रहे बम वही तो दौड़े दौड़े मेरे ओके, मैं सबको फोन मार के घुस रहा हूँ। हाँ हाँ जल्दी करो जल्दी। I left chicken chickens stream to come and watch this. Hey brother Chorai bhai, welcome bro. 10 baje se na 10 baje ke time pe dekho sabka stream chhod ke aa jaiye idhar pe and mazay karte hain. Masi ki match da maina namba diro upatra moine pangna me jitka jitka ta na mi mangana jitka ka baji laga rahe filhal idhar 2 rupya ka baji laga rahe hamare jeno sama bhai nahi hum क्या एक प्लेयर 2 रुपया निकाल के बाजी लगा रहा है लोग। चल मैं आपकी बार वाईफाई से होस्ट कर रहा हूँ ना, लेकिन फ़ोन से कर रहा हूँ, देखता हूँ मैं प्रॉब्लम एमुलेटर में आ रहा है कि या फिर देनो भाई ऑनलाइन आ जाइए। विलियो उधर में इजी विन बोल रहे हैं, यस ब्रदर इजी विन। निर्मल कोई रहे, निर्मल जो है फिलहाल गायब हो गया, टूर्नामेंट जीतने के बाद 700 रुपया लेके गए थे वो, और टूर्नामेंट का पार्टी के बाद वापस ही नहीं आ रहे वो लोग। कुछ ज्यादा ही हो गया शायद पार्टी। ऊपर आ जाओ ऊपर आ जाओ, MPL असम नाउ, ये MPL चल रहे हैं अभी यहाँ पे। टीम दाम है हमारे फिलहाल पांचों के पांचों प्लेयर आ चुके हैं, रतन सिंह जो है वो भी चला जाएंगे। तू नीचे क्या नीचे बैठ रहा है क्या? नहीं, 1 vs 5 शुरू कर दो।
लिन गलत आइटम वही लग रहा था पता नहीं लेकिन शुरुआत में बहुत देर आता सुलाइमन पार्टी दंगा और बनी है यस ब्रदर यार अपार हमारे ये पुराना पुराना नाम द जेंटलमैन था हमारे स्क्वाड का नाम एक का नाम है मनुमैन एक का नाम है सुलाइमन एक का नाम है बोगा मैन और मेरा नाम है रोमैन ही है द जेंटलमैन स्क्वाड चलो सामान जल्दी आ जाओ वैसे जो हमारे मोसाड जो है फिलहाल कल से जुड़ने वाले हैं हमारे साथ क्योंकि वो अभी घर से निकल पड़े हैं अपने गौटी की ओर अभी फिलहाल रास्ते पे होगा तो कल से वो भी आ जाएगा हमारे मोसाड भाई अब घर पे आए थे वो करने के लिए बर्थडे पार्टी मनाने के लिए इसीलिए शायद गेम पे दिख ही नहीं रहा था ब्रो अभी इनवाइट कर दो ओह माय नेक हर्ट्स ओह अपडेट का इतना वो देता है लोग आइटम इतना देता है फ्री में क्या? लेकिन कुछ भी अच्छा चीज देता ही नहीं है मोबाइल लेजेंड गेम अपडेट नहीं किया नहीं हो गया अपडेट क्या हुआ था मैंने क्लेम नहीं किया था ये वाला फोन पे ना फोन पे घुसता ही नहीं होना खेलता ही नहीं होना सामान इतना देता है लेकिन आप बकवास है ट्रायल कार्ड देगा या फिर इमोट देगा सीजन खत्म हो गया क्या कुछ मेरे को गिफ्ट मिला फिर एक हीरो मिला सर ने स्किन है क्या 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 मतलब ब्रो क्या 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 गेंद बैंग एक एक करके हम पेल देगा उनको क्या 1v5 शुरू कर दूंगी तो रेडी सफल था केला किट्टू केला हम कतलीन केला तो यहाँ पे आ चुके हैं जेनो सामा आ चुके हैं फिलहाल देखते हैं जेनो सामा वर्सेस टीम दामे होने वाला है यानी कि टीम पे नहीं चलते हैं चलो हाँ जेनो सामा वर्सेस थोइबा सिंगा होने वाला है तो देखते हैं ये मैच कौन लेके जाएगा तू आ जा ऊपर आ गया ऊपर ऊपर में ओके तो यहाँ पे फुल हो चुके हैं दोनों स्क्वाड एकदम रेडी हो चुके हैं यहाँ पे फिलहाल 10 बजे का मैच का टाइमिंग था लेकिन यहाँ पे 10:45 में मैच शुरू होगा इनका एंड वहीं पे यार सबने रेडी किया क्या नहीं बाकी है हमारे यहाँ पे जेंडर भाई जो है फिलहाल बहुत ही बढ़िया डीपी के साथ और हमारे जे सिली जॉन वो भी तरह फिल्टर लगाते हुए कुत्ते बनते हुए इधर फिलहाल दो कान है दो प्यारी प्यारी कान है यस ब्रदर बोल तेरा दोस्त है क्या चलो भाई कहाँ हो क्या बोला जा रहा है देखो एक बार यहाँ पे रिमाइंड किया हमारे जेरूम ने फिलहाल जो जेनो सामा है उनका अलग नाम है हम उनको रिसिता बुलाते हैं फिलहाल तो रिसिता हॉपी कर दो एक है डिस्कॉर्ड पे नहीं है चलो नहीं रेडी किया जाए गाइस टाइम रेडी ब्रदर यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग में हड़बड़ी मेरा कीबोर्ड्स पे एंड प्लस आया तो रेडी करो इमा बाबू की परमिशन नवरा दिनों इन्हें रेडी में आओ अरे इसको सेंड कर दिया था मैंने अच्छा थोड़ा सा क्या हो रहा है मैसेज से बोल देता हूँ क्या बोला था रेडी हो गया मैच शुरू करते हैं लेट्स गो योर टीम इज बैनिंग आई गेम फॉर हम क्या हो गया आप क्यों हिटिंग क्या देख
was hidden by unpopular hero. आप चैट में कुछ किया क्या? चैट में देखो अजीत बंगले. अच्छा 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 क्या बोलता है? बिट्टू भाई एक मिनट, ये गलती हो गया मेरे से. टाइम आ गया रखा है क्या अपन? अरे नहीं रे, यहाँ पे मेरा मतलब कि फोन में ना टच हो गया था, मतलब वायर से और क्या क्या दब रहा था इधर में, तो शायद वही हो गया. एक मिनट में थोड़ा ठीक करने का कोशिश करता. बिट्टू मैसेज, बिट्टू भाई, अजीत भाई मैसेज तो रोने जैसा, कमेंट हम तो रोने लाख पर जाएंगे मतलब मैच. पता नहीं क्या तेरे को? अच्छा मेरा इधर से टाइप हो गया था, हिडन हो गया था, फिर अनहिडन भी कर दिया मेरा अनपॉपुलर हीरो. बिट्टू भाई हम तो कमेंट करो, कमेंट करो. Your is dead. I will revive it. Your team is picking. सुलेमान पार्टी तक आपने अजीत वांगी को था टाइम आउट कर दिया. नहीं नहीं नहीं, मतलब यहाँ पे दब गया था, हिडन में दब गया, फिर अनहिडन भी कर दिया. See value with me. Your team is picking. You should. Y'all don't really know. Y'all don't really know. I got so many bars called like kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. Okay, thank you. गलत करते. Yes, बोलो. ये लोग जो पिक करते हैं ना, ये लोगों ना पहले मेज और टैंक और एमएम लास्ट में पिक करने से ज्यादा फायदा नहीं है, या फिर एमएम पहले पिक करके फिर मेज लास्ट में पिक कर. हाइपर जो भी हो मतलब नहीं होंगे फाइटर आजकल, हाइपर ना डिफरेंशिएटेड रेट्रिब्यूशन ही हो. You shall be in their blood. Bring the light belongs to the wretch. Your team is picking. You know, Sama's hands are still going to be there. Bro, play other heroes too, bro. चलिए ऐसे ही चलते हैं हम गेम की ओर. यहाँ पे फिलहाल देखा जाए तो फिलहाल यहाँ पे ब्लू टीम की तरफ से एक बैन नहीं हुआ, एंड वहाँ पे ब्रोडी और फेडरिन को उधर पे बैन कर दिया गया है. एंड रेड टीम की बात करें तो फिलहाल एस्मेरल्डा, नाथान एंड आर्लोट को बैन किया गया है. पिक्स की बात करें तो यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रहा है बादांग, टाइग्रेल, क्लिन, क्विशन एंड अलुकार्ड. और रेड टीम की तरफ चले तो फ्रांको, मोस्कोफ, ईव, टाउ और अल्फा. हमारे अल्फा ये इंसान है या फिर रोबोट है? वॉरियर इंसान.
ये जब बोलता है ना फ्यूचरिस्टिक है ना, मतलब आयरन मैन आयरन मैन फ्यूचर का है क्या? नहीं नहीं डोरेमोन है, डोरेमोन है, डोरेमोन है। ना कि अल्फा इज नॉट ए ह्यूमन और समथिंग लाइक दैट। ए वो तो फेक है, फेक नेम है, फेकू है, मतलब अल्फा फेकू है। चलिए मैच इधर में फिलहाल शुरू हो गया हमारा की टीम जेनोसामा वर्सेस टीम थोड़ी बात यहाँ के बीच में फिलहाल ये दोनों जो है ये लोग जो है फिलहाल 10-10 रुपए का बाजी कर रहे हैं। एक बंदा 2 रुपए निकाल रहा है। वैसे ही हम बात करें तो हम आज का टारगेट रखते हैं 610 का। यार मेरे को भी 610 पहुँचा दो सब्सक्राइबर। फिलहाल 2 ही सब्सक्राइबर चाहिए। यहाँ पे देखो हमारे अगर बात करें गुशन की तो वो सीधा इधर पे मिड लेन पे मतलब कि अंदर पे आ चुके हैं ब्लू टीम का टायर मतलब कि बफ को चोरी करने के लिए। वहाँ पे टाइगर भी आ चुके हैं अल्फा के। यहाँ पे अपना मतलब कि बफ को लेने जाने देगा लग तो रहा है। थोड़ा सा डिस्टर्ब तो किया था, थोड़ा सा टाइम लगा, टाइम का वो कर बर्बाद ही कर दिया फिलहाल अल्फा को। यहाँ पे फ्रांक को हुक करने की कोशिश पर हुक हुआ नहीं। उधर पे देखा जाए तो टॉप लेन में भी थोड़ा सा घमासम फाइट चल रहा है दोनों टीम दोनों के बीच में। यहाँ पे रतन और हमारे जो वो क्या बोलते हैं का नाम क्या है SML उपन SML दो बॉक्सर है हमारे फिलहाल मोबाइल लेजेंड के। वो फिलहाल एक दूसरे के बीच एक दूसरे से फाइट कर रहे हैं। यहाँ पे देखा जाता है दोनों की SP फिलहाल कम है, फिर भी ये लोग वापस जाने को वापस जाना नहीं चाहते। यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि अपना अपना वो कर रहे हैं, थोड़ा सा स्किल्स दिखा रहा है, स्टाइल दिखा रहा है अपना चौ जो है फिलहाल। यहाँ पे देखो तो रिकॉल भी थोड़ा दिखाया जाते हुए। लेकिन अगर बात करें इधर में मिड लेन में तो हमारे भूषण जो है फ्रांको को मारने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन फ्रांको का चर्बी देखो भाई, एक बार उनका पेट देखो, तुम्हारा ब्लेड उनके ऊपर नहीं घुसेगा। फ्रांको एकदम इग्नोर करते हुए तुम जितना गुदगुदी करना करो हम यहाँ से निकल के जाएंगे। वहाँ पे फर्स्ट ब्लड दे दिया गया बादांग ने। और यहाँ पे देखा कि बहुत ही बढ़िया हुक फ्रांको की तरफ से, तुम बहुत गुदगुदी कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे ईफ और को मिल गए इधर में, मॉस्को भी मिल गए इधर में, डाउन कर देगा गुशन को। बहुत ही अंदर आ चुके थे गुशन, वहाँ पे डाउन किया गया। और इसी के साथ टॉप लाइन की अगर बात करें तो फिलहाल यहाँ पे चौक जो है बादांग ने डाउन किया उनको। अल्फा आए थे बैकअप देने के लिए लेकिन थोड़ा लीड प्लस वहीं पे आलू काट भी देने को मिला सामने बादांग के बैकअप पे। और यहाँ पे जाए तो ईव जो है थोड़ा सा खतरे में देने को मिल रहा है। अगर आलू काट इधर पे आएंगे तो डाउन जरूर करेंगे, लेकिन आलू काट जो है वो जा रहे सीधा टर्टल की ओर। सामने वहाँ पे अल्फा भी आ चुके हैं, यहाँ पे टैंक्स भी आ चुके हैं वो टर्टल को बचाने के लिए। देखते हैं टिकट टर्टल कौन लेगा, रेड ट्री कौन गिराएगा। कोशिश दोनों टीम की कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे आलू कार्ड जो है लास्ट में गिराएंगे रेड ट्री एंड डाउन करेंगे अल्फा को भी फ्रांको को भी फिलहाल। और वहाँ पे टर्टल भी ले लेगा हमारे रेड टीम ब्लू टीम। ब्लू टीम का नाम एक चीज इनका गलत आपको मालूम है बोलो। ये लोग किल करने के बाद लेन सिक्योर नहीं करते, मिनियन को ऐसे ही छोड़ देते, यही चीज ये लोग को डुबाएगा। मारने के बाद क्लियर करने तो नहीं करता, डुबाएगा ये। ओके तो चलो देखा जा, देखते हैं कि लास्ट में कौन जीतता है। फिलहाल रेड टीम लेके जाएगा या ब्लू टीम। इधर में आलू का मतलब कि अल्फा जो है फिलहाल अल्टी दिए थे गुशन को, लेकिन गुशन उधर में अल्टी देते हुए यहाँ पे पेट्रीफाई यूज़ किया गया गुशन की तरफ से। अल्फा को उधर में डाउन करने वाला था लेकिन SP देखो अल्फा का इधर में हुक करने की कोशिश, लेकिन यहाँ पे मॉस्को भी गिरा देगा हमारे क्लीन को। फ्रांको का हुक मिस हुआ तो क्या हुआ, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो फ्रांको यहाँ पे मतलब कि आलू कार्ड जो है ईव को डाउन करेंगे। फ्रांको की तरफ जा रहे हैं, फ्रांको को भी डाउन कर सकता है, लेकिन मॉस्को ने उधर में स्टन किया प्लस मॉस्को दे रहे हैं। आलू कार्ड घुसे थे अंदर में लेकिन यहाँ पे टावर खाएंगे, टावर का डैमेज। आलू कार्ड वहाँ पे थोड़ा सा क्या बोलेगा अभी ग्रीडी होते हुए लालची होते हुए यहाँ पे चले थे फ्रांको का चर्बी को काटने के लिए, लेकिन वहाँ पे नहीं काटा गया। उल्टा फ्रांको जो है उनके पास जो स्किन है फिलहाल वो बचर का स्किन है, तो मत भूलो यार बचर लोग जो है उल्टा वही काट लेंगे। अगर देखा जाए तो फ्रांको के पास भी दो एक मतलब कि एक बड़ा सा वो पकड़ा हुआ है, दाव पकड़ा हुआ है इधर। गुशन तुम मतलब कि आलू काट तुम लंबा सा दाव से लंबा सा शॉट लेके आओ, लेकिन हमारे जो फ्रांको का दाव जो है ना उससे तो भाई हम ट्रैक्टर को काटते हैं।
वहीं बात करें बॉटलेन की और तो यहाँ पे मॉस्कोव ने फिलहाल क्लेन को डाउन किया गया एंड टर्टल के लिए दोबारा से फाइट देने को मिल सकता है। हमारे जो जेसन भाई है फिलहाल छुपे हुए हैं यहाँ पे, अल्फा वेट कर रहे हैं कब जाएंगे, कब जाऊँ मैं लास्ट में टर्टल को मारूँ। यहाँ पे अल्फा घुस चुके हैं, इसके साथ क्या गिराएगा, लेकिन नहीं यार अल्फा क्या कर रहा था, रेटरी नहीं था उनके पास। हाँ लेकिन उन्होंने यूज किया पर बहुत जल्दी से यूज किया। अरे वहाँ पे एक छोटा सा वही दो छोटा सा एक बार दिखाता है कि कितना में मतलब कि कितना एचपी होने के बाद तुम रेट्री ग्रांड से ले लेगा, लेकिन शायद वहाँ पे ध्यान नहीं दिया हमारे अल्फा ने क्योंकि ज्यादा प्लेयर लोग था ना, टर्टल का एचपी हाइड हो गया। वहीं पे अगर इधर बात करें तो बादांग वर्सेस चाऊ देने को मिल रहा है, चाऊ भी इधर पे निकल निकल के लात मार रहा है लेकिन बादांग उधर में मुक्का दिया हमारे चाऊ को एंड थोड़ा सा दूर करा दिया। फिलहाल फ्रांको इधर में घुस चुके, अल्टी यूज किया जाएगा एंड यहाँ पे हमारे चाऊ अल्टी यूज करके बादांग को डाउन करेंगे। बहुत ही बढ़िया गुशन इधर में आ रहे हैं धीरे धीरे बैकअप देने को टॉप लेन को बचाने को, लेकिन अगर देखा जाए तो इधर में ईफ एंड चाऊ है और देखते हैं कि क्या गुशन बचाएगा टावर को। लग तो रहा है इधर में उनकी तरफ से थोड़ा सा हुआ था कुछ गुशन की तरफ से, लेकिन इतना कुछ हो नहीं पाया। पेट्रीफाई यूज करके फिलहाल भागे जरूर, फ्लिकर यूज किया जाएगा बादांग की तरफ से एंड डाउन करेंगे हमारे गुशन को। बहुत ही बढ़िया रतन सिंह की तरफ से फ्लिकर और उसका अल्टी। और यहाँ पे बात करें तो फिलहाल आलू कट भी इधर गिरे हुए हैं, मॉस्कोप भी गिरे हुए हैं। फिलहाल क्लीन अकेला जिंदा है, मिनियन क्लियर करेंगे जाएंगे, रिकॉल करेंगे बेस जाएंगे। माई होम वर्क टीएम कहाँ हो, ओ अच्छा आलू काट फ्रेंको का आलू काटना हो गया। हेडफोन नो कमाइन तो गए मंगन तो पिथो बोल रहे हैं यार यहाँ पे देखो ये तुम हेडफोन जीत गए हैं, तुम्हारे हेडफोन लेने के लिए सब लोग आ चुके हैं इधर। यहाँ पे अगर बात करें ये क्या हुआ, फ्रांको जो है ऑटो वो कर रहा है क्या, ऑटो हुक कर रहा है वो, बस दबा रहा है। जैसे ही उन्होंने क्लीन को दबाने के लिए कोशिश किया क्लीन बुस्सेस में गया तो उनका फ्रांको का हुक जो है सीधा मिनियन पे गया। वैसे यहाँ पे ईव जो है वहाँ से बहुत ही बढ़िया अल्टी उन्होंने मारा, यहाँ पे गुशन को भी डाउन किया गया, टाइगर को भी डाउन किया गया मॉस्कोव की तरफ से एंड यहाँ पे देखा जाए तो बॉट लैंड का टरेट जो है फिलहाल ब्लू टीम का ये टूटा हुआ देने को मिलेगा। इस टाइम पे आलू काट के अगर इन लोगों को दिख रहा है कि मॉडले में टूट रहा है वो मिडलिंग का तोड़ सकता है, मिडलिंग का मिनियन ये हम बोला ये लोग किल में जाते जा रहे मैप वगैरह। ओके तो टरेट की बात करें तो और एक टरेट तोड़ दिया गया है फिलहाल हमारे डामी के स्क्वाड ने ब्लू टीम का, मतलब की टीम आर ओ डब्ल्यू एल का, ये फुल फॉर्म क्या है पता नहीं, रो बोलेंगे हम इनको फिलहाल। बहुत ही बढ़िया हुक यहाँ पे फ्रांको का यार, मिनियंस के बीचों से निकाला है हुक क्या बादांग को, लेकिन मिनियंस थे वही रेड टीम जी का कोई बात नहीं। यहाँ पे अगर बात करें तो फिलहाल मॉस्कोव के ऊपर दो आदमी जो घुस चुके हैं, यहाँ पे मॉस्कोव की तरफ से बहुत ही बढ़िया निकाला उधर में आलू कार्ड को डाउन किया, टायरल को डाउन करेंगे यहाँ पे 1v2 करते हुए हमारे प्यारे मॉस्कोव। यहाँ पे थोड़ा सा खड़ा होकर कुछ तो करेंगे शायद, यस किया उन्होंने मॉस्कोव ने जरूर। वही अगर बात करें तो हमारे क्लिन जो है थोड़ा सा डैमेज दे रहे थे रतन सिंह को, फिलहाल चाऊ को यहाँ पे पिज्जा चलो यार 10 रुपये का बाजी है फिलहाल, जिंदगी लगाएंगे अपना। यहाँ पे और एक टावर डाउन करेंगे ब्लू टीम का, अगर ब्लू टीम का बात करें तो यहाँ पे फिलहाल 3 टावर का नुकसान उनके ऊपर। हेडफोन तो यहाँ नुंगा है अमुक उप खरीदी पायलट की वकल लाई है। वैसे ही अगर बात मैं बोला था ना ब्लू टीम का शुरुआत अच्छा होता है, ये लोग टावर के हिसाब से हक देते हैं, देखो टॉप लेन का नंगा कर दे टावर। वही अगर बात करें तो और एक टावर यहाँ पे खोते हुए ब्लू टीम हमारे गुशेंद्र में घुसेंगे, ईव को डाउन करेंगे लेकिन मॉस्कोव जो है वो नहीं छोड़ेगा, बदला जरूर लेगा। बादांग भी आए थे यहाँ पे मॉस्कोव से वापस से, मतलब कि गुशेंद्र का बदला निकाला बादांग से, यहाँ पे देखा जाए तो कौन नहीं है अल्फा है क्या, अल्फा फिलहाल खतरे में। यहाँ पे अल्फा को डाउन किया जाएगा, आलू काट खींचने मतलब कि फ्रांको खींचने की कोशिश आलू काट को, लेकिन यहाँ पे नहीं खींच पाए क्योंकि थोड़ा सा वो हो गया पिज्जा डाइट बोल रहे हैं फिलहाल यहाँ पे। तो
ओके क्लीन इधर पे आ चुके हैं, क्या बोलते हैं बैडमिंटन का रैकेट लेते हुए, लेकिन यहाँ पे चाओ को डाउन किया गया आलूकार्ड के, आलूकार्ड और क्लीन मिल के फिलहाल यहाँ पे देखा जाए तो हुक करने की कोशिश फ्रांको पर हुक नहीं हुआ, एंड यहाँ पे रेड टीम जो है फिलहाल जा रहे हैं लॉर्ड के ऊपर। यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, लास्ट गेम में भी हमारे रेड टीम ने मतलब कि रैंडम जो खेल रहे थे तब थोड़ा सा डोमिनेट तो किया था शुरुआत में, लेकिन एट द एंड एपिक कमबैक नहीं तो मिला ब्लू टीम की तरफ से। लेकिन अब की बार जो ब्लू टीम है वो लास्ट वाला नहीं है, यहाँ पे टाइगर को हुक किया गया, टाइगर को इधर में अल्टी मार के वेस्ट नहीं करेंगे, फ्रांको इधर में थोड़ा सा लॉक हो चुके हैं गुशन का, या वो जाएगा लेकिन नहीं गुशन नहीं जाएगा क्योंकि उनको पता है इतना मोटा इंसान को मारने के लिए उनको थोड़ा सा और डैमेज देना पड़ेगा पहले। वैसे ही अगर बात करें फ्रांको की तो थोड़ा सा ट्राई कर रहे हैं मतलब कि बुसेस वुसेस में हुक डाल रहे हैं, अगर कोई छुपा हो तो खींच लेगा बोल के, लेकिन ब्लू टीम भी जो है उनको पता है इसलिए वो लोग नहीं छुपे हुए हैं। अगर बात करें यहाँ पे लॉर्ड की तो लॉर्ड फिलहाल आ चुके हैं अपने चारों पैरों पे, एक बड़ा सा कुल्हाड़ी पकड़ के मिनियंस को मार रहे हैं, इतना बड़ा लॉर्ड होकर छोटा सा मिनियंस को मार रहे हैं, शर्म नहीं आता क्या। एंड वही बात करें रेड टीम का तो पूरा सब लोग छुपे हुए हैं घास पे, ठीक है लॉर्ड तुम आओ हम तुमको क्लियर खत्म करेंगे। एंड वही बात करें अगर ब्लू टीम का पास यहाँ पे थोड़ा सा चांसेस है, जब लॉर्ड नीचे में है चारों के चारों प्लेयर नीचे पे है तो उनको मिड लेन के इधर में छोड़ना चाहिए, लेकिन वो लोग सब आ रहे हैं इधर में लॉर्ड के साथ, इधर में यार मिड में पुश कर लेता तो थोड़ा सा भी एक टावर टूट जाता है, लेकिन यहाँ पे नहीं ये लोग सब किल लेने के लिए आ रहे हैं सर, लग तो रहा है। लेकिन यहाँ पे लॉर्ड को खत्म हो चुके हैं, इसी के साथ लॉर्ड गवा दिया, प्लस वहाँ पे अगर बात करें चाउ की तो देखो वो लोगों ने पुश कर दिया सीधा टॉप लेन पे, और ये वाला बेस ये वाला टावर भी लेके जाएगा जरूर लग तो रहा है। लेकिन यहाँ पे आलू काट जो है फिलहाल रिकॉल होकर आ चुके हैं, आलू काट निकले हैं, यहाँ पे देखा जाए तो वहाँ पे रतन सिंह छुपा हुआ एकदम रेडी है, मारा था उन्होंने निकला था बूसेस से पर कुछ हुआ नहीं। यहाँ पे पूछे मोस्कोव हमारे डाउन तो हो जाएंगे, एसपी काम है वहाँ पे क्लिन का, ईफ कुछ कमाल दिखा लगा कुछ गिरा, लेकिन यहाँ पे ईफ ने गिराया पर इतना कुछ हुआ नहीं। यहाँ पे बादाम घुसेंगे एक मुक्का मारेंगे एंड प्लस डाउन करेंगे ईफ को, यहाँ पे आलू काट और वर्सेस हमारे अल्फा देने को मिल रहा है, अगर अल्फा ने इधर में कुछ बढ़िया सा बिल किया होता तो अल्फा का लाइफ स्टिल जो है वो आलू काट से भी बेहतर मेरे को लगता है, पर यहाँ पे नहीं हमारे आलू काट जो है डाउन करेंगे हमारे उसको मेली चौराहे। आलू इज ओपी द पर्सन हु कैन यूज प्रॉपरली, यस ब्रदर आलू नाम से भी ओपी है, एंड रियल में रियल का आलू भी ओपी है ब्रदर, यार आलू को यार कुछ भी सब्जी बनाओ आलू तो एकदम चाहिए होता है, मोस्ट ऑफ द सब्जीज में आलू तो चाहिए होता है यार। वहीं अगर बात करें तो ये क्या कर रहा था फ्रांको, थोड़ा सा ट्रोल किया जा रहा था टाइगरल का, उनको पता था तुम यहाँ पे छुपे हो इधर में हुक करने की कोशिश, लेकिन सामने में था हमारे आलू कट, हुक क्यों नहीं हुआ, अगर हो जाते तो मजा आता है यार, वहाँ पे स्टन मार देते ईफ उधर में अपना अल्टी अल्टी मारता है, उसी के साथ ब्लू टीम भी निकल के आते आलू काट को बचाने के लिए, वहाँ पे छोटा सा एक फाइट देने को मिलता पर ये सब मिस हो गया यार। अल्फा की बिल लेंगे, बिल तो इधर पे है, अल्फा फिलहाल हाइपर कर रहे हैं अभी, ना कुछ हुआ नहीं है उनके पास, गोल अभी बहुत कम है, सबसे कम उन्हीं के पास है शायद, फ्रांको से थोड़ा ऊपर, फ्रांको तो टैंक है लेकिन उनके पास जितना गोल है अल्फा से बेहतर है उनके पास। अरे मैंने फोन लैपटॉप के ऊपर रखा था, लैपटॉप का स्क्रीन गरम है ना तो ओवरहीट खा लिया अभी फोन लाइक कर रहे। तो यहाँ पे फिलहाल डाउन करेंगे इसको, मोस्को को सबसे पहले टारगेट बनाया गया, मोस्को को डाउन किया उधर में अल्फा ने, इधर में अल्टी मारा है, इसी के साथ ईव का भी बहुत ही बढ़िया अल्टी है, कॉम्बिनेशन इधर में था, यहाँ पे डाउन किया गया आलूकार्ड को भी, लेकिन हमारे गुजन पीछे से आएंगे अल्फा को मारेंगे, एंड वहीं पे ईव जो है अकेले बचे हुए हैं फिलहाल जा रहे हैं। बात करें टॉप लाइन की तो बादांग इधर में मिनियन किल करके और ले लेंगे कोशिश, लेकिन बाकी का टीम जो है फिलहाल जाएगा सीधा कहाँ पे लॉर्ड के पास, लेकिन ईव को अगर देखा जाए तो इधर में ईव को भी डाउन किया जाएगा बादांग की ओर से, एंड ये टावर जो है फिलहाल रेड टीम खो देंगे। वही बात करें तो फिलहाल रेड टीम का वाइप आउट हो चुका है, इधर में एक सेकंड में निकल के आ रहा है मोस्कोव, मोस्कोव अभी क्या करेगा अपना अल्टी मारेगा सीधा बादांग को, क्योंकि उनको पता है बादांग वहाँ पे रिकॉल जरूर कर रहा होगा क्योंकि वहाँ पे एसपी कम था उनका। बादांग इधर में थोड़ा सा मैसेज में हंसते हुए फिलहाल, हंसी मजाक जारी है, दोनों टीम अपना एफर्ट लगा रहे हैं जितना हो सके उतना एफर्ट लगा रहे हैं जीतने के लिए, क्योंकि ये 10 रुपये का बाजी है गाइस, एक प्लेयर 2-2 रुपये निकाल रहे हैं। एंड वही हम बात करें तो यार हमको भी 10 पहुंचा दो यार, 610 पहुंचा दो जल्दी से, दो हमको भी दो रुपया का वो कर दो, मतलब कि 2 सब्सक्राइबर कर दो जल्दी से जल्दी। फिलहाल यहाँ पे 608 दिख रहा है मेरे को, 610 करवा दो, बस 2 ही सब्सक्राइबर चाहिए।
वहाँ पे अगर हम बात करें लॉर्ड की, तो फिलहाल वो लॉर्ड फिर से यार इतना बड़ा लॉर्ड होकर छोटा छोटा सा मिनियन को मार रहे हैं, और वो बड़ा आदमी को तो मार नहीं पाएगा, खुद ही मर जाएगा यहाँ पे बात करें हम तो। लेकिन अगर बात करें गुशन की, तो गुशन छुप के निकला था, फिलहाल सबसे पहले फ्रांको को डाउन किया जाएगा, फ्रांको का इम्यूनिटी टूट गया, यहाँ पे पेट्रीफाई देके उनको थोड़ा सा स्टन किया एंड डाउन किया गया फ्रांको को भी। एंड वहीं बात करें तो लॉर्ड जो है फिलहाल टावर नहीं तोड़ पाए यहाँ पे। एंड टावर की बात करें तो यार पहले रेड टीम थोड़ा टावर से लीड कर रहा था, लेकिन अचानक से गेम पलट गया एंड ब्लू टीम जो है फिलहाल अभी टावर से आगे है, फिलहाल यहाँ पे दो टावर से आगे है ब्लू टीम। Red team hero has been slain. Okay, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा बिजी हो गए थे, मैच थोड़ा सा मिस हो गया, फाइट थोड़ा सा मिस हो गया, मैच तो मिस नहीं हुआ है। यहाँ पे अगर बात करें तो फ्रांको की हुक करने की कोशिश, फ्लिकर भी उन्होंने यूज किया लेकिन इतना कुछ काम नहीं आया, फ्लिकर आगे यूज करने की जगह पीछे यूज करना चाहते थे लेकिन आगे यूज हो गया, पत्थर पे आ गए। इसी का जहाँ पे देखा जाता बाद आगे इधर में घुसे थे वाल खड़ा करने के, लेकिन वहाँ पे वाल खड़ा नहीं हुआ, चाहू इधर पे आ रहे हुए, फिलहाल यहाँ पे हुक किया गया, लेकिन किसको, मिनियन को हुक किया गया यार वहाँ पे, हम मुझे लगा टाइगर को हुक किया लेकिन यहाँ पे मिनियन को हुक किया गया। एंड बात करें हमारे ब्लू टीम के, तो फिलहाल घुस रहे इधर में रेड टीम का, अभी भी दो प्लेयर निकलने में बस 3 और 6 सेकंड चाहिए, यहाँ पे 6 सेकंड के अंदर सब के सब निकल के आएंगे। एंड वही बात करें तो यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रहा है सबके सब मिड पे आ चुके हैं दोनों टीम्स, बस हमारे गुशन को छोड़ के, गुशन फिलहाल अभी फोन पे पैदा होके आते हुए यहाँ पे देखा जाए तो टाइगर घुसने की कोशिश कर रहे हैं मिनियन को तोड़ के, मार के सॉरी नॉट तोड़ के, मिनियन को कैसे तोड़ सकता है। तो तेरे को क्या लग रहा है अभी अभी भाई, अभी रेड टीम जीत पाएगा या फिर ब्लू टीम ले लेगा ये मैच? रेड टीम जीतेगी मेरे को क्यों अभी भी लग रहा है मालूम है। मेरे पास दो अच्छा रीजन है, एक तो मॉस्को, अब दूसरा है वही भी, बाकी लोग से मतलब नहीं है। इन लोगों का टैंक जो है ना गंदा खेल रहा है, इनका फ्रैंको बहुत गंदा खेल रहा है। हुक एक टाइमिंग होता है, हर टाइम में हुक से नहीं चलता, कभी कभी आगे रहना पड़ता है, कभी कभी पीछे रहना पड़ता है, इन लोगों का वो थोड़ा सेंस होना होता, यही चीज इन लोगों को डुबा सकते हैं, वही डुबा रहे हैं बोलने से। और इनका अल्फा का मैं कैसे बताऊं, अभी फाइटर एज अ डैमेज इज नॉट ड्यूरेबल ड्यूरिंग फाइट्स, अभी मेटा के हिसाब से हम लोगों को टैंक हाइपर जाना चाहिए क्योंकि वो ज़्यादा काम आता है, हाइपर डैमेज देने से भी कितना ही देगा, उनसे ज़्यादा डैमेज तो MM और मेज देता है, भी देखते हैं क्या होता है। यस, तो देखते हैं। यहाँ पे फिलहाल लॉट की बात करें तो ये तीसरा लॉट होगा जो ब्लू टीम ले आया है, ब्लू टीम ने लिया है, फिलहाल ये तीसरा वेव आ रहे हैं लॉट का। एंड क्या ये वाला वेव रेड टीम डिफेंड कर पाएगा, लग तो रहा है डिफेंड कर लेगा क्योंकि वहाँ पे मॉस्कोव जो है इमोर्टिलिटी के साथ एकदम जिंदा है, लेकिन यहाँ पे यार बेस का ज़्यादा पास मत लेके आओ क्योंकि अगर बेस के पास लाओगे तो लॉर्ड सीधा जाएगा बेस में। यानी यहाँ पे देखो कि बेस को यहाँ पे डैमेज देना शुरू किया, वहीं पे अगर बात करें तो ईव का अल्टी दिया हुआ है एंड हमारे ब्लू टीम जो है घुस नहीं रहे हैं यहाँ पे, चाहो मतलब कि हमारे फ्रांको जा सकते हैं, फ्रांको का एचपी बहुत ही कम, यहाँ पे इमोर्टिलिटी उनका खुल चुका है मतलब कि आ चुके हैं वापस। एंड इसी के साथ फ्रांको अभी नहीं रुकने वाले, फ्रांको इधर में घुस रहे सीधा, इतना मोटा पेट सीधा दौड़ के आए यहाँ पे हुक करने की कोशिश करेंगे। मॉन फ्रांको एक हुक करो, निकालो, खींचो, फ्लिकर मारो, बेस के अंदर लेके जाओ, यहाँ पे रिवील भी दिया जाएगा। एंड इसी के साथ यहाँ पे रिवील देखो यार दे लिया गया,